ये जज्बाती कौम का एक वाक़या आपको सुनाता हूँ। एक शादी में जो निकाह है उसने बोला भाई दूल्हे पर किसी को इतराज़ है तो बताएं। तो एक पीछे से ना लड़की खड़ी हुई नौजवान, उसके हाथ में बच्चा था, उसने हाथ खड़ा कर दिया और उसका हाथ देखकर जो दुल्हन है उसने 2-3 चपेड़े मार दी दूल्हे को। और उसका जो ससुर है उसने बंदूक निकाल ली। सास उसकी बेहोश हो गई, सालियाँ उसको ताने देने लगी, कोसने लगी। और एंड पे आके उसने औरत को पास बुलाया और बोला क्या क्या मसला है तुम्हारा। तो कहती है जी पीछे आवाज़ सही नहीं थी यार, इसलिए मैं आगे आई हूँ। तो कहने का मतलब ये जज्बाती कौम है, इसका यही हल है। ये जज्बाती कौम कभी नहीं, दिमाग से तो सोचते ही नहीं है ये।